सेकंड हैंड फोन की तलाश में है, आ जाइए जेजे टेलीकॉम पर। आईफोन 12, आईफोन 15, आईफोन 15 प्रो, आईफोन 11 प्रो मैक्स, आईफोन 13, आईफोन 14। अरे भाई लोग 7 मांगते थे, आईफोन 7, 16 प्रो, 13 प्रो मैक्स, 12 प्रो, 13 प्रो, XR, 14 प्रो, 13, 15, आईफोन X, आईफोन 14 प्रो मैक्स। अब एंड्रॉइड में सैमसंग फोल्ड 6, S21 अल्ट्रा, गूगल पिक्सल 7, वन प्लस 11R, रेनो 11, वन प्लस 8 प्रो, Vivo X100। हमारे पास आईफोन के सारे सेकंड हैंड मॉडल अवेलेबल हैं और सैमसंग के फ्लैगशिप मॉडल फोल्ड सीरीज, अल्ट्रा सीरीज सारे मॉडल अवेलेबल हैं। ऐसे नए नए डील्स पाने के लिए आना होगा जेजे टेलीकॉम।